दोस्तों आज मेरे पास एक मैकेनिकल कीबोर्ड रिपेयर होने के लिए आया हुआ था। तो मैंने इसको रिपेयर करने की कोशिश करी, लेकिन ये रिपेयर नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि इसकी आईसी से फॉल्ट था और इसकी आईसी मिलना पॉसिबल नहीं है। अब यहाँ पर जब रिपेयर हो ही नहीं पाया, तो इसका वीडियो मैं पब्लिक क्यों कर रहा हूँ? क्यों? क्योंकि इसका भी एक रीज़न है। इसमें बहुत सारे स्टेप्स मैंने आपको बताए हैं। हो सकता है उन स्टेप्स को फॉलो करने से आपके कीबोर्ड की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाए, क्योंकि फॉल्ट एक जैसा नहीं होता है। ज़रूरी नहीं कि आपकी आईसी से ही फॉल्ट हो। आप अदर जो भी मैं स्टेप्स इस वीडियो में बता रहा हूँ, उनको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है उन स्टेप्स को फॉलो करने से आपका कीबोर्ड रिपेयर हो जाए। इस कीबोर्ड की कीमत बहुत ज़्यादा है। और दूसरी बात, आप यूट्यूब पे इसकी रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियो बहुत कम देखेंगे। सिर्फ नॉर्मल चीज़ें बताई गई हैं, इसको खोल के किसी ने भी नहीं दिखाया। इसीलिए मैं इस वीडियो को पब्लिश कर रहा हूँ, क्योंकि हो सकता है इस वीडियो से किसी न किसी को ज़रूर फ़ायदा हो। अगर फ़ायदा होता है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कर लेना। इससे मुझे भी पता चलेगा कि हाँ, ये वीडियो भी फ़ायदेमंद रही। बाकी अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, नहीं देखना चाहें तो वो आपकी मर्ज़ी है। क्लियर जो था वो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैकेनिकल कीबोर्ड में एक कॉमन प्रॉब्लम काफ़ी बार देखी गई है, तो उसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। अगर आप इस कीबोर्ड का इस्तेमाल करते हैं या फिर आप उस खराबी की वजह से उस कीबोर्ड को फेंक चुके हैं, तो एक बार वीडियो को देख लेना, आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। अगर कर रहे हैं, अभी तक ये प्रॉब्लम आपने फेस नहीं करी है, तो हो सकता है कभी ना कभी आप लोग कर सकते हो। इसलिए सीख लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। देखिए इसमें प्रॉब्लम क्या है, कभी कभी क्या होता है ना, कुछ कीज़ आपकी डबल फंक्शन वर्क करने लगती है। यानी कि फ़िलहाल इसमें जो कीज़ काम नहीं कर रही है सही से, वो है नो, ओ, एल और यहाँ पर ये पॉइंट। इसमें क्या हो रहा है कि इन जो कीज़ हैं, इनको प्रेस करने से दो वर्ड्स टाइप हो रहे हैं। एक बार प्रेस कर रहे हो तो कायदे के हिसाब से इसको एक वर्ड टाइप करना चाहिए था, बट यहाँ पर दो हो रहे हैं। यही कॉमन प्रॉब्लम बहुत लोगों के कीबोर्ड में देखी गई है। इसी का सॉल्यूशन आज आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको टेस्ट करवा के दिखा देता हूँ। असल में यहाँ पर मेरे पास कंप्यूटर वगैरह इधर पे है नहीं, तो मैंने इसको OTG के साथ मोबाइल में कनेक्ट किया हुआ है और ये पूरा चल रहा है। देखिए RGB लाइट इसमें आप देख रहे हैं, ये चल रही है पूरी। और यहाँ पर पहले मैं 9 को प्रेस करता हूँ, क्योंकि यहाँ पर जिन कस्टमर का था उनने यहाँ पर मार्क लगा के रखा है, इन कीज़ में प्रॉब्लम आ रही है। तो 9 को प्रेस कर रहा हूँ, सिर्फ एक बार प्रेस करूँगा तो यहाँ पर 9 के साथ यहाँ पर इक्वल, यहाँ पर बराबर का निशान बना हुआ आ रहा है। देखिए एक बार प्रेस कर रहा हूँ, सिर्फ ये प्रॉब्लम आ रही है। किसी किसी में 2 बार 9 भी लिखा हुआ है, किसी किसी में यहाँ पर ही देखिए ये प्रॉब्लम आ जा रही है, बराबर लिखा हुआ इसमें आ रहा है। अब 9 में तो ये प्रॉब्लम है, और इसमें ओ के साथ में क्या प्रॉब्लम है, ओ तो प्रेस हो ही नहीं रहा है, किसी किसी में हो रहा है कह रहे हैं और किसी में हो ही नहीं रहा है। चलिए इसको भी देख लेंगे। एल को प्रेस कर रहे हैं तो एल के साथ में स्लैश लग रहा है। देखिए छोटा एल एंड उसके साथ में स्लैश यहाँ पर लगा हुआ आ रहा है। और यहाँ पर इसमें पॉइंट में ये देखिए इस तरीके से ना ये बना हुआ आ रहा है। आपको 2-3 स्टेप बताऊंगा, अगर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हुआ तो फिर फाइनली हम इसको रिपेयर ही करेंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर हमारा टेलीग्राम पे ग्रुप और टेलीग्राम पे चैनल है इस नाम से, तो प्लीज़ इसको है ना फॉलो कर लीजिए। इसमें आपको अपडेट देते रहूँगा। और काफ़ी लोग पूछते हैं काफ़ी क्वेश्चन, तो इसको अगर आप फॉलो करके रखें तो हम जल्दी आपका है ना आंसर दे पाएंगे। चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते हुए अब मैं चलता हूँ। चलिए इसको हम निकाल देते हैं और अब हम इसमें काम करेंगे। मैकेनिकल कीबोर्ड में एक इस तरीके से टूल दिया रहता है। अगर आप लोगों में से कई लोगों को नहीं पता है कि इसका क्या काम है, तो आज देख लो। इस टूल को हम कीज़ को बाहर निकालने के लिए करते हैं। तो इस तरीके से हम जिन जिन कीज़ में प्रॉब्लम है उनको हम बाहर निकालेंगे। इसको हम निकालते, इसको इस तरीके से आप प्रेस कीजिए, उसके बाद की को ऊपर खींच लीजिए। मैकेनिकल कीबोर्ड में यहाँ पर बटन होते हैं, और नॉर्मल अगर उस कीबोर्ड की बात करें तो उसमें इस तरीके से बटन नहीं होते, उसमें पैड होता है पूरा। अभी क्या करना है इस पर, अगर आपके पास क्लीनर है और कोई एसीटोन वगैरह इस तरीके से है, हालांकि मैं मोबाइल रिपेयरिंग वगैरह का काम करता हूँ, मेरे पास ऑलरेडी पड़ा रहता है PCB क्लीनर। तो ये इसके अंदर ये एक ऐसा लिक्विड होता है जो आसानी से सूख जाता है, ज़्यादा देर नहीं टिकता। तो ऐसे क्लीनर या फिर ऐसे लिक्विड का यूज़ करें जो क्लीनिंग में काम आता है, जो तुरंत सूख जाता है, ठीक है। वाटर वगैरह इसके अंदर आप इंसर्ट ना करें। अगर ऐसे करते हैं तो अंदर से पानी सूखेगा नहीं, फिर और प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो जिन जिन कीज़ में प्रॉब्लम आ रही है उसमें एक बार मैं करके देखूंगा। अगर इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इस माध्यम से नहीं हुआ तो फिर हम क्या करेंगे, फिर हम पूरा इसको खोलेंगे और उसके बाद फिर हम देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसी स्टेप को मैं फॉलो करता हूँ। इस तरीके से लिक्विड आप इस तरीके से की प्रेस कीजिएगा और जो इसमें होल बन गया उस तरीके से इसमें डालिएगा, बस। अब क्या करना है, आपने 20-30 बार इनको प्रेस करना है। आप भले की लगा के करिएगा,
या फिर बिना की लगा के करिएगा, लेकिन करिएगा ज़रूर प्रेस। उसके बाद देखेंगे कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हुआ या फिर नहीं होगा तो फिर हम किसी और स्टेप की तरफ चलेंगे। इनको ना जिन में हमने लिक्विड घेरा था उनमें हमने इस तरीके से इनको प्रेस करते रहना। ऐसा होगा नीचे का अर्बन वगैरह जो भी लगा रहेगा या फिर जो भी प्रॉब्लम होएगा वो छूट जाएगा इस क्लीनर की वजह से। तो मैं इसको एक बार करके देखता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो चलिए अब इसकी टेस्टिंग करते हैं। लगभग 30-40 बार मैंने इसको की को प्रेस करा था, अब एक बार टेस्टिंग कर लेते हैं। तो एक बार 9 को प्रेस करता हूँ। नो, 9 में भी वही प्रॉब्लम, ओ भी वही डबल लिखा रहा है एल। हाँ अभी देखिए ओ भी वर्क कर रहा है। देखिए उस टाइम पे ओ वर्क नहीं कर रहा था, लेकिन ओ के साथ कोष्टक लगा हुआ आ रहा है। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अभी नहीं हुआ। तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको खोल के क्लीन करूँगा। अब खोलना कैसे है, तो खोलने का जो तरीका है, यहाँ पर आपको पीछे साइड को सिर्फ एक स्क्रू यहाँ पर मिलेगा, बाकी स्क्रू जो होते हैं इसके अंदर पे होते हैं। तो अंदर कहाँ पे होते हैं, तो यहाँ पर अगर आप गौर से देखें तो मैं आपको दिखाता हूँ, कुछ जगह पर होल बने रहते हैं, उसमें स्क्रू होते हैं। चलिए फटाफट से मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने काफ़ी इसमें कीज़ खोली है, लेकिन यहाँ पर स्क्रू जो थे यहाँ पर 3 जगह पे थे, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो देखिए कॉर्नर पे बिल्कुल स्क्रू लगा हुआ है। तो उन स्क्रूज़ को खोलने के बाद हम इस कीबोर्ड के अंदर चलेंगे और अंदर पे हम चेक करेंगे पूरा अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर एक स्क्रू था, तो ये देखिए खुल चुका है, और ये एक स्क्रू और है। सिर्फ 3 स्क्रूज यहाँ पर लगे हुए थे। तो कोई बात नहीं, हमने बाद में कीज़ तो लगानी है, थोड़ा और मेहनत कर लेंगे, बट ये बन जाना चाहिए, क्योंकि काफ़ी कॉस्टली ये कीबोर्ड्स होते हैं। जितने भी मैकेनिकल कीबोर्ड्स होते हैं काफ़ी कॉस्टली होते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पर इसको भी निकाल लिया है। अब यहाँ पर से हम खोलेंगे। ओह, पीछे भी एक स्क्रू, तो इसको भी हम खोल लेते हैं। चलिए सब खुल चुका है। अब यहाँ पर से भी हमने निकालना है बाहर, कुछ इस तरीके से। प्लग आउट कर लेते हैं, ये देखिए। चलिए फ़िलहाल इसको रख लेते हैं साइड पे। और ये कीज़ वर्क नहीं कर रही, मैंने इसमें लगा के रखी हुई है कीज़, और इनके जस्ट नीचे हम चेक करेंगे। ये 2 और इसके नीचे ये 2 और ये 2 और ये 2, ये है। मैं इसमें मार्क कर लेता हूँ, क्योंकि मार्कर की ज़रूरत है इसमें। हाँ, एक ये काम नहीं कर रही, और एक ये क्रॉस में ना, क्रॉस में यहाँ पर है, और एक ये काम नहीं कर रही, और एक ये, और एक ये। इन्हें मैंने मार्क कर लिया है बिल्कुल। अब यहाँ पर मैं कनेक्शन कर लेता हूँ, और इसको कनेक्ट कर लेता हूँ मोबाइल के साथ। दोस्तों यहाँ पर इस कीबोर्ड को मैंने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर लिया है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कीबोर्ड हमारा ऑन हो चुका है। अब जो बटन वर्क नहीं कर रहे हमारे, जो कीज़ हमारी प्रॉपर्ली प्रेस नहीं हो पा रही, यानी कि गलत फंक्शन दे रही हैं, तो वो ये है जिनमें हमने मार्क करा हुआ है। 1 2 3 4 क्रॉस में है, बिल्कुल 4, और क्रॉस में है, तो हमने मार्क लगा के आसानी से इसमें रख लिया है। अब क्या है कि यहाँ पर पहले हम चिमटी लेंगे और यहाँ पर शॉर्ट करके एक बार देख लेंगे। तो चलिए अब 1 सेकेंड, यहाँ पर कोई की प्रेस हो रही है शायद, इसको रखने से तब ये स्टार बार प्रेस हो रहा है। चलिए इसको हम डिलीट करके अब उस की को हम प्रेस करेंगे, यानी कि शॉर्ट करके देख लेंगे। दो पॉइंट्स है ना, इनको हमने शॉर्ट कर लेना है। ये 2 पॉइंट्स आपको दिख रहे हैं ना, ये 2 पॉइंट्स है, ये 2 पॉइंट्स है, चिमटी से शॉर्ट करके आपने देखना है कि ये फंक्शन प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है कि नहीं। वही देखिए, वही प्रॉब्लम्स इनको शॉर्ट करने पर भी आ रही है, देखिए। और इसको शॉर्ट करते देखिए अगले वाले को, ये देखिए इसमें भी वही प्रॉब्लम। यानी कि ये तो कंफर्म हो गया कि जो इसमें कीज़ लगी हुई है, ये ख़राब नहीं है। अगर ये कीज़ ख़राब होती तो यहाँ पर चिमटी को शॉर्ट करके हमारे काम बन जाता। लेकिन जो इसमें प्रॉब्लम आ रही है
वो कंफर्म हो गया कि वो कीज से नहीं है। अब ये कहाँ से है, मैं आपको यहाँ पर एक बार थोड़ा बता देता हूँ। जिन कीज़ की हम बात करें या फिर किसी भी कीज़ की हम बात करें तो सभी कीज़ से आप देखेंगे ध्यान से, तो ये देखिए ये यहाँ से इसके साथ में कनेक्ट है, इसके साथ में सभी कीज़ एक दूसरे के साथ कनेक्ट हैं और सभी में ट्रांजिस्टर्स लगे हुए हैं छोटे छोटे। तो ये ट्रांजिस्टर्स लगे हुए हैं और अगर आप उनको बारीकी से फॉलो करें तो इस आईसी से कनेक्टेड है। ये जो आईसी है इसके अंदर सारा प्रोग्राम है और ये जो है इनको सिग्नल दे रही है ट्रांजिस्टर को, और ट्रांजिस्टर वहाँ पर है ना कीज़ के साथ में जुड़े हैं। की प्रेस होंगी, ट्रांजिस्टर पे है ना स्विचिंग होगी, उसके बाद पूरा ये आईसी मैनेज कर रही है इसको, इस बोर्ड को। यानी कि ये पता चल गया कि हाँ हमारी कीज़ सही है, लेकिन हमारा जो प्रॉपर काम जो है ना आईसी से नहीं हो पा रहा है, आईसी सही सिग्नल नहीं दे पा रही है। अब ऐसा भी हो सकता है कि ये जिनका कीबोर्ड हो वो हाथ से गिरा हो, तो हाथ से गिरने पर क्या हो सकता है, काफ़ी बार ट्रैक वगैरह टूटे हुए हो सकते हैं, कुछ ट्रांजिस्टर मैं पहले देख लूँगा ध्यान से। और दूसरी बात है यहाँ पर एक बार आईसी को हम दोबारा से सोल्डरिंग कर लेंगे सही से। हो सकता है कीबोर्ड हाथ से गिरने की वजह से आईसी की पिन उस ट्रैक से निकल गई हो। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको हम पहले डिस्कनेक्ट कर लेते हैं और हम आईसी की पिनों को दोबारा से सोल्डरिंग करेंगे। तो अब चलिए इसमें हम एक बार सोल्डरिंग करके देख लेते हैं। मैं इस पॉइंट को थोड़ा सा जूम कर लूँगा ताकि आप लोग देखें। इसको शॉर्ट करके देखूंगा, नो वही प्रॉब्लम फिर से यहाँ पर देख रही है। दूसरी की पे चेक करते हैं, इसमें भी वही प्रॉब्लम एंड इस पे भी वही प्रॉब्लम और इस पे भी वही प्रॉब्लम। अब यहाँ पर कुछ भी नहीं करना, मुझे यहाँ पर ट्रांजिस्टर को चेक करना रहेगा। चलिए इसको रखते हैं इधर पे और ट्रांजिस्टर को हम टेस्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पर लगभग आधा घंटा मैंने इसको अच्छी तरीके से चेक किया और इसमें जो कीज़ में प्रॉब्लम आ रही थी उनको भी यहाँ पर चेंज करके देखा। ये जो है कीज़ इनको चेंज करके देखा, लेकिन फिर भी कोई भी इसमें प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हुआ। कीज़ भी सही थी और ट्रैक्स वगैरह सब कुछ सही है। मैंने एक एक करके सारे ट्रैक्स को देखा, सब कुछ सही है। जो इसमें प्रॉब्लम आ रही है वो हमारी आईसी से, आईसी से इसको प्रॉपर सिग्नल नहीं मिल पा रहा है, तो यहाँ पर ये रॉन्ग वर्ड को टाइप कर रही है। तो यहाँ पर इनमें एक सीरीज जैसी है, ये जो इन चारों कीज हैं इनको ये चारों एक ही सीरीज में है। अगर आप यहाँ पर देखें तो ये देखिए ये ट्रैक जा रहा है हमारा पॉजिटिव का, तो ये पॉजिटिव का जो ट्रैक है वो इस रजिस्टर से कनेक्टेड हो गए और रजिस्टर सभी फ्यूजेबल है, बिल्कुल 0 ओम्स की है। ठीक है, सभी में 0 ओम्स की रजिस्टर यहाँ पर लगी हुई है। तो ये की ये और ये सभी एक ही सीरीज से कनेक्टेड है। ये देखिए मैं आपको मल्टीमीटर के माध्यम से भी दिखाता हूँ। चलिए पहले मैं इसको ऑफ कर लेता हूँ, दिखाता हूँ फिर। सभी एक ही से कनेक्टेड है। तो मैंने काफ़ी मशक्क़त करी तो यहाँ पर ये नहीं बन पाया और ना ही ये बन पाएगा क्योंकि इसमें आईसी से सिग्नल नहीं मिल पा रहा है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर मैं इसको अटैच करता हूँ मल्टीमीटर की एक प्रोब को। अभी ये कंटिन्यूटी में है और सबसे लास्ट की कीज़ में अटैच करूँगा। देखिए ये सभी एक ही सीरीज से कनेक्टेड है। यहाँ से ट्रैक आ रहा है इस पे और उसके बाद इसमें जा रहा है, इसके बाद इसमें जा रहा है, उसके बाद इसमें। यानी कि ये देखिए ये चारों कीज एक ही से कनेक्टेड है, यानी कि चारों का कॉमन एक है। उसके बाद इन सभी का एक एक पॉइंट इन ट्रांजिस्टर से अटैच है। तो यहाँ पर देखिए इसमें एक एक पॉइंट तो सभी आपस में इसके कॉमन जुड़े हुए हैं और दूसरा है ना हर एक की का एक पॉइंट ट्रांजिस्टर से जुड़ा है। इसका भी ये देखिए, इसका भी ये ट्रांजिस्टर से जुड़ा है, इसका पॉइंट भी ट्रांजिस्टर से जुड़ा है। मैंने ट्रांजिस्टर को भी चेंज किया और यहाँ पर कीज को भी चेंज किया और आईसी को दोबारा है ना रिशोल्डर किया, कोई भी इसमें जो है ना प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हुआ। और कैपेसिटर भी वगैरह यहाँ पर जो थे वो चेक करें तो सभी के ट्रैक्स आईसी से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो आईसी से आ रही है। आईसी इसको सही सिग्नल नहीं दे पा रही है, जिसकी वजह से की प्रॉपर वर्क नहीं कर रही है। बाकी आपको मैंने बता दिया है, जब भी अगर की प्रॉपर वर्क आपकी नहीं करती है तो जो फर्स्ट स्टेप बताया था ना उसी में आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाएगा। बाकी ये तो लास्ट स्टेप है कि आपने एक बार चेक कर लेना है। और कीज चेंज कैसे करते हैं, अब आए हैं तो भाई कुछ सीख के। अगर कीज की प्रॉब्लम है, कीज आपकी सही से वर्क नहीं कर रही है तो कीज को चेंज करना मैं बता देता हूँ। ये कीबोर्ड यहाँ पर रिपेयर नहीं हो पाया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आईसी से ही खराबी आ रही है। ठीक है,
सब कुछ चेक किया स्टेप बाय स्टेप मैंने, आधे घंटे से भी ज़्यादा का टाइम मेरे को लगा। अब यहाँ पर किसी भी चीज़ को आप चेंज कैसे करेंगे पहले आप समझ लीजिए। देखिए मैं सिर्फ अब आए हैं तो कुछ तो सीख के जाएंगे आप। तो यहाँ पर देखिए इसको बजर की रेंज पे रखना है और उसके बाद आपने किसी भी की के ऊपर इन दोनों पॉइंट्स को इस तरीके से रखना है, इस प्रोब को, और उसके बाद इसकी किसी भी जिस भी की पे आप लगा रहे हैं उसको आप प्रेस करना है। प्रेस करेंगे तो वहाँ पर कंटिन्यू यहाँ पर जो बजर होगी वो चालू होगा। अगर नहीं होता है तो उस की को आप निकाल के वहाँ पर उसकी जगह पे दूसरी की को फिक्स करते हैं। निकालना कैसे है मैं यहाँ पर फटाफट से आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए इस तरीके से डिसोल्डरिंग पंप आप ले लीजिए और यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसको पिघला दीजिए। चलिए इसका टेम्परेचर बढ़ा देता हूँ मैं, और इस तरीके से इसको पिघलाना है। और इस तरीके से आप डिसोल्डरिंग वायर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, डिसोल्डरिंग जो भी चीज़ है उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से की को आप फ्री करके बाहर निकाल सकते हैं। देखिए बहुत ही आसानी से की निकल जाती है। तो यहाँ पर फ्री हो गई है। उसके बाद क्या करना है, इसके जस्ट पीछे जाइए और एक ओपनर वगैरह या फिर इस तरीके से कुछ भी आप ले लीजिए, उस की को बाहर निकाल के उसकी जगह पे आप दूसरी की लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पर निकल चुकी है, ठीक है। तो मैंने आपको आसानी से बता दिया की कैसे बदलते हैं, और फर्स्ट स्टेप में आपने जो भी चीज़ सीखी वो एक बार फॉलो करके देख लीजिएगा, ठीक है। और की को निकालने के बाद उसके अंदर का आप कचरा भी क्लीन कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। कैसे करते हैं बता देता हूँ। इस तरीके से आप इस की के पॉइंट को ओपन कीजिए। चलिए जूम डाउन कर लेता हूँ। हालांकि ये कीबोर्ड ओपन नहीं हो पाए, लेकिन कुछ बेसिक आपको बता दूंगा कि आप किस तरीके से कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आपने इसको अलग कर लेना है और यहाँ पर जो पॉइंट्स हैं इनको क्लीन करना है इस तरीके से। ये देखो ये आपस में जब अटैच हो रहे हैं तो इसके बीच में कुछ कार्बन की लेयर आ सकती है। इस तरीके से आप इसको क्लीन कीजिए और उसी तरीके से आप पैक कर दीजिए बस। अगर की समस्या है तो बाकी जो ये समस्या बन रही है वो सीधे ऐसी से बन रही है, इसका सॉल्यूशन नहीं हो पाएगा, ठीक है। बेसिक चीज़ें आप खुद ठीक कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इसको मैं पैक कर लेता हूँ, जैसे मैंने निकाला था बिल्कुल उसी तरीके से। देख लीजिए और एक बार आपको चेक करवा देता हूँ कंटिन्यूटी मोड पे। ये देखिए बस हो गया काम। और इस तरीके से आप की को क्लीन करके दोबारा से इसमें लगा दीजिएगा की का प्रॉब्लम है तो। लेकिन यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा कोशिश करी, ये जो है ना रिपेयर नहीं हो पाएगा। क्योंकि इसमें आईसी से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो बाकी इस तरीके से बेसिक चीज़ें जो मैंने बताई हैं वो करके देखिए। ये हो गया काम, बाकी से मैं पैक कर लूँगा जैसे से मैंने खोला था। अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, काफ़ी लोग खोलने के बाद है ना पैक करना जिन्हें नहीं आएगा तो देख सकते हैं। इसे पैक करने के लिए कुछ इस तरीके से इसके बेस को रख लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर इसको हम यहाँ पर अटैच कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर वायर के लिए दिया गया है ट्रैक, बस इस तरीके से रखना है और यहाँ पर इस तरीके से आपने इसको देखिए लॉक कर लेना है। देखिए लग चुका है। इतना करने के बाद इसके ऊपर का भी कवर आप लगा लीजिएगा। देखिए इस तरीके से आसानी से लग जाएगा। बस ये लग चुका है। बाकी जो स्क्रू आपने जहाँ से निकाला था उससे आप वहाँ पर लगा लीजिएगा। चलिए कुछ ना कुछ तो सीखा ही होगा। फिलहाल वीडियो को एंड करते हैं, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।